नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ इंस्टाग्राम स्टोरी साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपको इंस्टाग्राम स्टोरी के अंदर कोई मेंशन करता है, अगर आप भी उसी स्टोरी को लगा देते हैं तो उसका साउंड ऑफ हो जाता है। आज की वीडियो के अंदर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, 100% वर्क करेगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुँच सके। वीडियो स्टार्ट कर प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद आपके सामने एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर देख लेना है आपको इंस्टाग्राम कोई अपडेट तो नहीं मांग रहा है। अपडेट मांग रहा है तो कर लीजिए, मेरा नहीं मांग रहा है, मैं नहीं कर। अब आपको इंस्टाग्राम ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऊपर कोने में 3 डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको मैसेज एंड स्टोरी को ढूंढना है। मैसेज एंड स्टोरी को क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर 3 ऑप्शन मिल रहे हैं, आपको सेकंड नंबर पे क्लिक करना है। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा अलाउ स्टोरी और ओनली अलाउ। यहाँ पर करना कुछ नहीं, अलाउ स्टोरी पे क्लिक करना है। ये सेटिंग करने के बाद आपके 100% वर्क करेगी। चलो दोस्तों, मैं चलता हूँ अभी के लिए, बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।